हमारी मुर्गी का अंडा। पहला मुर्गी ने अंडा दिया आज। मुर्गी ने पहली दफा अंडा दे दिया हमारी। कबूतर ने भी अंडे दिए हमें। अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये हमारा नया ब्लॉग है, आप हमें सपोर्ट कीजिए। अगर आप चाहेंगे तो हम वीडियो भी बनाएंगे, अभी शॉर्ट बना रहे, आप हमें सपोर्ट कीजिए। ये लव बर्ड है, उन्होंने बच्चे दिए हमें, देखे 2 अंडे बच्चे। और हमारी मुर्गी ने पहला अंडा दिया है, पहला अंडा दे दिया। ये मुर्गी है, इसने पहला अंडा दे दिया।